ये केसर पिस्ता टी केक इतना स्वाद बनता है कि आप बाहर से टी केक्स लेना छोड़ दोगे। प्लस ये बिना बटर के बना है क्योंकि इसमें हमने डाला है कोकोनट एंड ऑलिव ऑयल। साथ ही में ऐड की पाउडर्ड शुगर, केसर मिल्क। सभी को अच्छे से मिक्स करके हमने ऐड की सोए बटर मिल्क। इसको बनाने के लिए वार्म सोए मिल्क में 2 चम्मच विनेगर ऐड करेंगे। अब इसमें मैदे की जगह ऐड करेंगे गेहूं का आटा। इसको छान लेंगे ताकि एकदम फाइन बैटर बने। फिर ऐड करेंगे बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा, इलायची पाउडर और सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर देंगे। लास्ट में ऐड करेंगे चॉप्ड पिस्ताशियोज और इसको बेक करेंगे एट 350 डिग्री फ़ारेनहाइट फॉर 30 मिनट्स। आई एम श्योर यू विल लव इट।